दोस्तों हमने अब सुबह के अपने तोतों को दाना दे दिया है। अब ये आराम से खाते रहेंगे। हमारी तोती को तो दूसरा मटका पसंद आ गया, उसमें ही रहती है अब सारा दिन। रात के वक्त आके ये अपने झूले में बैठ जाती है। और इनको कल मैंने पालक दी थी, उन्होंने कल पालक शौक से नहीं खाई जितने शौक से पहले खाते थे। और यहाँ पे हमारे ब्लू सिपलेट अंदर बैठे हुए हैं डब्बे के, इनको मैंने दाना दे दिया है। और इनको मैंने कल पालक दी थी, उन्होंने भी शौक से नहीं खाई। और ये बैठे हैं, ये देखते अब कब तक अंडे देते हैं। और यहाँ पर आगे हमारा ऑस्ट्रेलियन, इसकी मादी हमारे से मर गई थी। और जो ये इसकी कान ख़राब है, ये हमारा ब्लू सिपलेट का बच्चा है। इनको मैंने दाना दे दिया लेकिन इन्होंने पालक तो बिल्कुल नहीं खाई। आज हम अपने इस ग्रीन ऑस्ट्रेलियन की एक मादी लेकर आएंगे और साथ में हम यहाँ पर भी एक जोड़ी लेकर आएंगे। तो अब हम अपने चलते हैं मुर्गियों की तरफ। तो दोस्तों हम अपनी मुर्गियों की तरफ आ गए हैं, इनको नाश्ता करवाना है। ये देखें हमारा छुटकू हमारे पास फटाफट आ गया, इसको पता है बाजरा मिल रहा है। और ये हमारे देख रहे हैं, सबको ही डाल देते हैं, इकट्ठे खा लेंगे। ये देखें ये तो अपना खाने लग पड़े हैं हमारी। ये भी आ गई। कल ये हमारी मुर्गी ब्राउन वाली साथ वाले घर चली गई थी, फिर कल मैं वहाँ से लेकर आया हूँ जाके। और हमारे ये वाले 3 मुर्गे ना देख रहे हैं कि हमें भी हमारी बारी कब आएगी। तो मैं जल्दी से इनको भी दाना दे देता हूँ। इनको मैंने कल शाम टाइम दिया था लेकिन इन्होंने अपना दाना ख़त्म कर लिया। अब ये बुरी नज़रों से चूज़ों के दाने पे ये देखिए हमला कर रहे हैं। चलो चलो अब मैं जल्दी से इनको यहाँ पे दाना दे दूँगा। चलो भाई जाओ अपना दाना खाओ, ऊपर चलो चलो चलो। ये से मैं अपने चूज़ों को देता हूँ दाना। देखिए बाकी मुर्गियाँ ही नहीं छोड़ते इनका दाना। चलो तो मैंने अब इनको भी दाना डाल दिया, अब ये उधर ही रहे। अब ये उधर चली गई हैं दोबारा से। अब मैं अपने चूज़ों को इनकी खुराक भी दे देता हूँ। मैं इनको खुराक भी दे रहा हूँ आज का, कि इनके जल्दी बड़े हो जाएं। बस इतनी सी काफ़ी होगी इनके लिए, इतना ज़्यादा तो खानी नहीं है। ये देखें ये कितने शौक से खाते हैं खुराक भी। और वहाँ पे हमारी मुर्गी ने भी दाना खाना शुरू कर दिया और ऊपर हमारे मुर्गे भी दाना खा रहे हैं। पानी इनको पड़ा हुआ है, उनकी सफाई करने वाली हुई है जो मैं आज आके स्कूल से करूँगा। उम्मीद करता हूँ आपको आज हमारी वीडियो पसंद आई होगी। मिलेंगे इंशाल्लाह कल। आज के लिए अल्लाह हाफिज़। हमारी वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा।